जैसे कि आप देख सकते हैं ये i10 की डब्बी, i10 ग्रांड है। ये डब्बी रिपेयरिंग होने के लिए आई है अपने गने। पार्ट नंबर क्या है, थोड़ा कैमरा थोड़ा साफ नहीं दे पा रहा है। हाँ, ये i10 ग्रांड की पेट्रोल में आती है, डीजल में भी आती है। सेम पार्ट नंबर की i10 ग्रांड की डब्बी रिपेयरिंग होने के लिए ये i10 की भी आई है रिपेयरिंग होने के लिए। MP इंदौर से रिपेयरिंग के लिए आप पावर स्टीयरिंग मॉड्यूल होंडा के और भी है। होंडा के पावर स्टीयरिंग मॉड्यूल है, BCM होंडा के SM के कुछ बटन का SM के आता है, वो आप भेज सकते हैं वैसे हमारे कने। ये रिपेयरिंग की लिए हो चुकी है रिपेयर।